अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक। मैं आपको अपने चैनल फैशन स्टूडियो में वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके लिए कफ स्लीव्स के डिज़ाइंस लेकर आई हूँ। बहुत ही प्यारे प्यारे डिज़ाइंस हैं। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि दूसरों को भी इस वीडियो से नए नए डिज़ाइंस मिल सके। तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारे प्यारे डिज़ाइंस हैं। सिंपल भी हैं, थोड़े फैंसी भी हैं। जो आपको पसंद आए, जैसे आपको पसंद हो आप बनवा सकते हैं। इजीली बनवाए जा सकते हैं। ये आप घर में भी बना सकते हैं, या अगर आप अपने किसी डिज़ाइनर से बनवाते हैं तो उनसे भी बनवा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप मुझसे कोई भी डिज़ाइनिंग वीडियो बनवाना चाहते हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक करना मत भूलिएगा। मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं आपके लिए ऐसी बहुत सी वीडियोस लाती रहूँगी। तो अपना अपने घर वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।